मस्त है ना, ये भी तो अच्छी है, वो ज्यादा अच्छी है। अरे वाह कसम, ये गाड़ी पता है कौन सी है? तो कावासाकी लिखा है, कावासाकी का ही रहेगा। चलो अच्छा लगा मिलके। बैठने का है, तो बाद में बताऊंगा क्यों नहीं बैठ पाओगे। चलो, क्या नाम बताया तुमने? कोमल। भाई आप बिल्ला भगा रहा था। ये जेरेक्स टेनर है, तुम मेरा सब्सक्राइब नॉट पॉसिबल यार, ये सीट नहीं है, सीट कावल है और बहुत ही सॉफ्ट है, कोई भी बैठेगा तो ब्रेक हो सकता है। सॉरी, नेक्स्ट टाइम कभी मिलेंगे ना हम लोग इधर। चलो अच्छा लगा मिलके तुमसे भी। चलो चलो भाई मिलते हैं, हाँ।